अस्सलामुअलैकुम। कैसे सब व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। और अभी जो मैं वीडियो लेके आया हूँ वो न्यू फेंसर्स के लिए है कि ज़्यादातर मुझे क्वेश्चन आ रहे होते हैं कि हम न्यू हैं, हमें बर्ड्स के बारे में नॉलेज नहीं है, हम कौन से बर्ड्स लगाएं, कौन सा सेटअप स्टार्ट करें जिससे हम अच्छे पैसे कमा सकते हैं। तो ये टॉपिक है और इसको मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा सिंपल वर्ड्स में, ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से समझ आ सके। तो स्टार्ट करते हैं। और सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ, जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें, ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो लेके आऊँ आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप लोग मेरी वीडियोस देख सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला क्वेश्चन कि ज़्यादातर मोस्टली जो नए फैंसियर, हमें बर्ड्स के बारे में नॉलेज नहीं है, हमें बर्ड्स का नहीं पता। देखें, कोई भी इंसान सबसे पहले, अब मैं था या कोई भी थे जो एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने बेसिक से स्टार्ट किया था, लो लेवल से। ये नहीं कि एकदम छलांग मारी। सिंपल सी बात करता हूँ, एक इंसान ने डॉक्टर बनना है तो वो डॉक्टर की डिग्री हासिल करनी है, उसने एक एम है उसका, अपना एक गोल सेट करेंगे। मैंने जिस तरह हम कहते हैं इंजीनियर बनना है, मैंने डॉक्टर बनना है, मैंने पायलट बनना है, तो अपना एक गोल बनाएं। पहले तो अपना माइंड बनाएं कि आपने करना क्या है, अचीवमेंट क्या है आपकी, जिसको आपने अचीव करना, गोल कौन सा है, पहले अपना गोल सेट करें। अब इंसान का गोल है कि मैंने डॉक्टर बनना है, उसके लिए वो क्या करेगा, पहले क्या बच्चा क्या करता है, प्रेप, नर्सरी 1 2 3 क्लासेस पढ़ता है, स्टेप बाय स्टेप स्टेयर्स समझ लें। अब उसने पहले नर्सरी में जाएगा, प्रेप नर्सरी 1 2 3 4, ए लेवल, ओ लेवल, फिर उसके बाद डिग्रीज़ करेगा, ठीक है, MBBS की। इसी तरह अब ये तो नहीं था कि उसने एकदम छलांग मारी और वो डॉक्टर बन गया, कभी भी ऐसा नहीं होता। हर चीज़ के लिए आपको स्टेप बाय स्टेप चलना पड़ता है। अगर आप स्टेप बाय स्टेप चलेंगे कामयाब होंगे अपने गोल अचीव करने के लिए। पहला चीज़, एक गोल बनाएं, गोल सेट करें, आपने करना क्या है, अपनी लाइफ में करना क्या है, आपने बर्ड्स की फील्ड में आके आप अपने आप को किस लेवल तक लेके जाना चाहते हो, पहले एक गोल सेट करें। उसके लिए फिर उसके लिए तैयारी करें, उसके बाद सीखना होता है। अब इंसान है डॉक्टर बनता है तो उसके लिए डिग्री हासिल करने के लिए, पहले डॉक्टर बनने के लिए वो सीखता है। पहले क्या करता है, बेसिक सीखता है। जब बच्चा आ जाता है, पढ़ना सीखता है, तो उसके बाद पहले वो क्या करता है, प्रेप में उसको हम भेजते हैं, फिर वो नर्सरी में, फिर ऐसा ऐसा अपग्रेड करता MBBS की डिग्री लेके वो डॉक्टर बन जाता है। इसी तरह बर्ड्स की फील्ड है, सबसे पहला होता है सीखना, लर्न। कोई भी काम करने से पहले उसको सीखना ज़रूरी है। अगर आप सीखे बगैर करोगे तो आप लॉस उठाओगे। फॉर एग्जाम्पल, एक इंसान कह रहा है मुझे पास एक्सपीरियंस नहीं है, मैंने बजरी रखने हैं या कोई भी मैंने काम स्टार्ट करना है। आप बजरी के बारे में ऑनलाइन पढ़ें कि बजरी होता क्या है, उसके अंदर मेल फीमेल कैसे पता चलते हैं, पहले उसके जेंडर्स का भी पढ़ें, उसकी डाइट क्या है, वो खाता क्या है, जंगल में रहता कैसे है, उसको साइज़ कौन सा चाहिए, किस साइज़ का केज होना चाहिए इसमें वो ब्रीड करेगा, फिर उसको कैसा माहौल देना चाहिए, ये पहले सीखें। यूट्यूब पे चैनल्स भी बहुत बने हुए हैं, उसके अलावा यूट्यूब पे नेचुरल वीडियोस भी बहुत हैं जिससे आप लोग सीख सकते हैं। सिंपल सी बात है, पहले आपने बर्ड के बारे में पढ़ना है, पढ़े बगैर काम नहीं करना। पढ़ेंगे पहले, उसके बाद प्रैक्टिकल होता है। अब आप डायरेक्ट प्रैक्टिकल भी नहीं कर सकते, पहले आप स्टडी करो। बजरी रखना चाहते हैं, अच्छा जी, बजरी में पहले आपको पता होना चाहिए मेल फीमेल। अब लोग कहते हैं हमें पता नहीं था, हमें फ्रॉड हो गया, हमें उन्होंने दोनों नर दे दी, दोनों मादियाँ दे दी। ये चीज़ या फिर आप प्रैक्टिकल करके लॉस उठा के सीखेंगे, या फिर आप स्टडी करके थोड़े सा लॉस होने से बच जाएंगे। लॉस होता है शुरू में, हर इंसान को होगा, कोई भी एकदम छलांग मार के चीज़ एक्सपर्ट नहीं बन सकता। पहले लॉसेस हर बंदे के पास होते हैं, उसके बाद ये आहिस्ता ठोकरे खा के वो सीखता है। पहले स्टडी करें बर्ड्स के बारे में, उसके जेंडर्स के बारे में पढ़ें कि मेल फीमेल। कोई भी बर्ड लेने से पहले आपको पता होना चाहिए कि मेल फीमेल की पहचान क्या है। आप मेल फीमेल उनके चूज़ करें। फिर आपको पता होना चाहिए बर्ड हेल्दी है, एक्टिव है कि नहीं है। ये लॉजिकल बातें हैं, लॉजिकल क्वेश्चंस हैं, सिंपल सी बात है। आप अपने दिमाग से देखें, बर्ड सुस्त बैठा हुआ है, ढीला बैठा हुआ है, तो वो मोस्टली बीमार होता है। जो बर्ड एक्टिव होता है, जो उड़ रहा है, बैठ नहीं रहा स्टिल अपनी स्टिक पे और मतलब एक्टिव होकर बैठा हुआ है, तो वो ज़्यादातर बीमार नहीं होते। और कभी भी बर्ड लेते हैं तो कभी भी शॉप्स पे जाके नहीं लें। शॉप से ज़्यादातर ऐसा होता है कि जितना भी ख़राब बर्ड होता है वो मोस्टली शॉप वालों के पास जाता है, क्योंकि शॉप वाले बहुत कम रेट में बर्ड लेते हैं। तो वो जो हमारे पर बर्ड ख़राब हो जाते हैं, हमारे से कोई ले नहीं रहा तो हम जाके दुकान वाले को बेच आते हैं, क्योंकि सस्ते में बिक रहा होता है। और जो नया बंदा फैंसियर होता है वो शॉप वाले के पास जाता है और ख़रीद के ले आता है, और वो बीमार बर्ड होते हैं, उनको जेंडर्स भी नहीं पता होता, और अगर जेंडर भी उनके कंफर्म भी होते हैं तो वो ब्रीड ही नहीं करते, क्योंकि वो फॉल्टी हैं। तो उनका उल्टा वो मोटिवेट होने की वजह डीमोटिवेट हो जाते हैं और वो अपना शौक़ ख़त्म कर देते हैं। तो इसलिए सीखें, फिर एक अच्छा ब्रीडर चूज़ करें, मार्केट में देख करें कौन सा अच्छा बंदा है, जिसकी मार्केट अच्छी चल रही है, जिसका नाम अच्छा चल रहा है, जिसका इमेज अच्छा है, उसके पास जाएं, अच्छा बर्ड उसको रिक्वेस्ट करें,
वो इंशाल्लाह आपको अच्छा बंदा देगा। जो अच्छा ब्रीडर होता है वो हमेशा नए फैंसर को सपोर्ट करता है, वो अच्छे बर्ड देगा ताकि आपकी हॉबी प्रमोट हो। डेफिनेटली बात है, जब आपका शौक बढ़ेगा तो आप और बर्ड्स खरीदोगे, तो पूरी मतलब कि बर्ड्स इंडस्ट्री को फ़ायदा होता है। हर बंदे का जब जितनी डिमांड बढ़ेगी, जितना न्यू फैंसियर आएगा, हम सबको फ़ायदा कि हमारा बर्ड बेचने में हमारे लिए आसानी पैदा होगी। तो आपने क्या किया, बर्ड के बारे में सीखा, मेल फीमेल के बारे में पता चला, फिर उसका आपको पता होना चाहिए केज, बजरी कितने साइज़ में रहता है, बजरी का ब्रीडिंग बॉक्स किस साइज़ का होना चाहिए, मटकी किस साइज़ की होनी चाहिए, या फिंच लेंगे तो फिंच की क्या होता है, फिंच नेस्टिंग करती है या विदाउट नेस्टिंग ब्रीड करती है, उसके बाद फिंच खाती क्या है, फिंच का मतलब सबसे अच्छा सॉफ्ट फूड कौन सा है, उसको रखना कैसे है, कौन सा टेम्परेचर बर्ड्स के लिए सही है, कौन सी ह्यूमिडिटी बर्ड्स के लिए सही है, हवा में कितनी नमी होनी चाहिए जिसमें बर्ड अच्छी ब्रीड करता है, ब्रीडिंग सीजन ऑन किसे कहते हैं, ब्रीडिंग सीजन ऑफ कब होता है, कौन सा बर्ड किस मौसम में ब्रीड करता है। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, इनको सीखना है आपने। आपको जब शौक है उसके बारे में आप स्टडी करो, नेट पे सर्च करो, सब कुछ भरा पड़ा है, गूगल पे लिखो आ जाता है, यूट्यूब पे लिखो, जो चीज़ चाहोगे आपको निकल के आ जाएगी। उससे सीखें, सीखने के बाद एकदम छलांग भी नहीं मारे। फॉर एग्जांपल आपने सीख लिया है कि बर्ड का जेंडर कौन सा होता है, कैसे होता है, और आपने एक अच्छे ब्रीडर से बर्ड ले लिए, फिर लाके उसको अपने पास रखें। अब प्रैक्टिकल टाइम आ गया, प्रैक्टिकल आ गया तो उसको प्रैक्टिकली भी एक प्रोफेशनल तरीके से काम करो, उसकी हर चीज़ को मेंटेन करें, एक डाइट प्लान बनाएं पूरे वीक का, इस बर्ड को मैंने ये दिन ये चीज़ डालनी है, उसके हिसाब से उसको फॉलो करें, क्योंकि कोई भी काम प्रोफेशनली करेंगे तो आप फ़ायदा उठाएंगे। अनाड़ी की तरह बस लाकर डाल दिया है, अब उधर बच्चे जाके तंग कर रहे हैं बर्ड्स को, उसको प्राइवेसी मिल नहीं रही है, उसको छेड़छाड़ गंदगी, आप हफ्ते तक सफाई का ख्याल नहीं रख रहे, पानी चेंज नहीं हो रहा डेली बेसिस पे, बर्तन साफ़ नहीं हो रहे, दाना चेंज नहीं हो रहा डेली, बस डाल के एक दफ़ा रख दिया है, अब वो खाते रहें और ब्रीड कर दें, ऐसा नहीं है। छोटा केज लें, थोड़े बर्ड लें, 5 पेयर्स ले लें, सुथरे लें, नया केज लें, साफ़ सुथरा लें, उसको डेली सफाई करें, उसका डेली दाना पानी चेंज होना चाहिए, ठीक है। फिर उनको डेली बैठ के देखें, क्योंकि जब देखने से जो चीज़ बंदा करता है ना, रियलाइज़ करता है, वो कुछ भी नहीं होता। अब आप फॉर एग्जांपल, अब आप मेरे सामने बर्ड्स पड़े हुए हैं, अब मैं जाता हूँ शेड में बैठ जाता हूँ दाना पानी चेंज करके, फिर मैं हर पेयर को नोटिस करता हूँ, उसकी एक्टिविटी चेक करता हूँ कि बर्ड ये सुस्त तो नहीं है, ठीक है। अब वो क्या है जी, वो ब्रीडिंग मोड में आ रहा है नहीं आ रहा, उसको जगह पसंद आ रही है नहीं आ रही। अगर एक बर्ड इधर बैठा हुआ है, एक अलग अलग होकर बैठे हुए हैं, उनका मतलब कि वो आपस में बॉन्डेड पेयर नहीं है, वो उनका दिल ही नहीं है पेयरिंग का। फिर आप चेक करो, अगर उनका काफ़ी अर्से तक पेयर नहीं रहेगा, पेयर चेंज करके देखें, उसकी जगह चेंज करके देखें केजेस की। कभी कभी ऐसा होता है बर्ड्स की, उनको समझे साइको के बर्ड हैप्पी है कि नहीं, क्योंकि लिविंग थिंग है, जब तक बर्ड खुश नहीं होगा वो कभी भी ब्रीड नहीं करेगा। तो उसकी खुशी मैटर करती है। अगर वो अपने आप को सिक्योर फील करेगा और वो उस जगह को सेफ़ फील करेगा और उस जगह में वो पसंद करेगा, तभी वो उस जगह पे ब्रीड करेगा। और बर्ड का हेल्दी और एक्टिव होना भी ज़रूरी है, उसकी डाइट अच्छी होनी ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें आप सीखें, सीखने के बाद जब प्रैक्टिकल करेंगे तो इंशाल्लाह आपके बर्ड अच्छी ब्रीड करेंगे और आप लोगों को खुशी होगी। जब बंदे का एक दफ़ा अंडा भी बर्ड देता है ना फर्स्ट टाइम, तो बड़ा लोग उसको एक दिन याद होता है किस दिन अंडा दिया था, किस दिन हैच हुआ, किस दिन, क्योंकि हम भी इसी स्टेज से गुजर के गए हैं। तो इसलिए हमें ये चीज़ें रियलाइज़ होता है कि नया फैंसियर जब आता है इस फील्ड में तो उसके लिए एक बर्ड अंडा भी देता है, उसके लिए वो बहुत इंपॉर्टेंस रखती है। हमारे पास इतने दिए होते हैं तो हमें इंपॉर्टेंस नहीं होती, हमें सिर्फ महंगे वाले बर्ड की इंपॉर्टेंस होती है। तो ये चीज़ें होती हैं बेसिक्स। तो आहिस्ता जब आपके पास बर्ड ब्रीड कर दिया, फिर आपको पता है कि बर्ड बीमारियों के बारे में सर्च करें। बर्ड को मोशन हो रहे हैं, कौन सी मेडिसिन देनी चाहिए, बर्ड सीप में आ रहा है, कौन सी देनी है, बर्ड का आँख में इन्फेक्शन आ गया है, क्या करना चाहिए, बर्ड्स की ट्रीटमेंट कैसे करनी है, बर्ड जब नया शेड में लेके आए हैं उसके लिए वैक्सीनेशन कैसे करनी है बर्ड की। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि आपको एहतियात करनी है। नया बर्ड लेके आए शेड में से लाने से पहले उसके पाँव वॉश करने चाहिए डेटोल से, एंटीसेप्टिक से उसके पाँव वॉश कर लिए, उसके ऊपर स्प्रे करें, उसको 3-4 दिन 5 दिन या 10 दिन अलग रखें बाकी बर्ड से, ताकि उसके अंदर कोई वायरस हो। अगर वो बीमार है तो आपको रियलाइज़ हो जाए, आप देखें हाँ ये बीमार तो नहीं है, ये मोशन तो नहीं कर रहा है, इसमें कोई बीमारी तो नहीं है। क्योंकि एक बर्ड वायरस वाला जब आपकी शेड में आता है तो आपको पूरा शेड तबाह होता है। मेरे साथ भी हुआ है, मेरा कम से कम 150 से अब बर्ड एक्सपायर हुआ है, कम से कम 3-3.5 लाख रुपए के मेरे बर्ड मरे। वो एक बर्ड वायरस वाला आया, वक्ती तौर पे लग नहीं रहा था, मगर वो मिस्टेकनली आ गया और उसने पूरा का पूरा शेड उजाड़ दिया। तो ये चीज़ें भी होती हैं। अब प्रोफेशनल्स के भी शर्ट ख़त्म हो जाते हैं, वायरस आ जाता है उनके पास भी। ये नहीं है कि जो एक्सपर्ट है उसका लॉस नहीं होता, ये लॉस और प्रॉफिट दोनों चीज़ें साथ साथ हैं। तभी ये मतलब जो कारोबार है बर्ड्स का ये हलाल इसीलिए है क्योंकि इसमें प्रॉफिट भी है और इसमें लॉस भी है। ये नहीं कि सिर्फ प्रॉफिट ही प्रॉफिट है। आपकी लग अच्छी काम करी, आप मेहनत अच्छी कर रहे हो तो इंशाल्लाह बहुत नफ़ा भी कमा सकते हैं, मगर आप उसको एक प्रोफेशनली डील नहीं कर रहे, आप बस दाना पानी डाल रहे हो और कह रहे बस अंडे बच्चे दे दे और ये धड़ाधड़ बेचने की नीयत से सिर्फ रखे हुए हैं, तो आप कभी फ़ायदा
नहीं उठा सकते। पहले हॉबी आती है, आपका शौक़ है, आपकी लगन है, आप उससे बर्ड से मोहब्बत करोगे, उसका अच्छा ख्याल रखोगे, उस पर अच्छा दाना पानी दोगे, तो डेफिनेटली सी बात है वो भी आपको अच्छा रिजल्ट देगा। अब मैंने बहुत ऐसे ब्रीडर्स देखे हैं जिनके बर्ड्स का सेटअप ऐसे ऐसे होते हैं, बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, नाम चल रहे हैं, उनके कचरा ही कचरा है, छोटे छोटे साइज के केजेस लगे हुए उनके पास, कचरा शेड के अंदर इतना है, गंदी गंद है, सफाई नहीं करते, बस बर्ड ब्रीड उनका कर रहा है और वो बेच रहे हैं और बस पैसा कमाने से उनको मतलब, बर्ड से मतलब नहीं है। और जितने मुझे पंजाब के ब्रीडर्स क्यों अच्छे लगते हैं, उनके शर्ट्स देखें, उन्होंने पहले शर्ट पे ख़र्चा करते हैं कि अपना सफाई का ख्याल रखते हैं, उनके कमरों में बर्ड पड़ा होता है और उनके नीचे मार्बल्स लगे हुए हैं, उनके बर्ड्स की शर्ट में से स्मेल नहीं आ रही, आप शर्ट में जाते हो आपका दिल खुश होता है, आप एक बंदा पीसफुल फील करता है कि यार जाके पता चले शर्ट में बैठे तो बंदे को खुशी हो कि भाई मैं शर्ट में बैठा हूँ, रिलैक्स फील करे, ना कि स्मेल और गंदगी हो कि आपका बैठने का दिल ही नहीं करे 5 मिनट के लिए भी। इंशाल्लाह जो मैं नेक्स्ट सेटअप अपना बनाऊंगा, शुरू से किस तरह का बनाऊंगा, क्या कर रहूँगा उसमें, कैसे कैसे मैंने अब जो सोचा प्लानिंग की हुई है प्रोफेशनली और ऊपर लेके जाना सेटअप को, थोड़े बड़े रखने हैं, अच्छे रखने हैं, सुथरे रखने हैं, क्वालिटी रखनी है और हर चीज़ का मतलब कि वैक्सीनेशन और इन चीज़ों का प्रॉपरली ख्याल करना है, वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में बताऊंगा। अभी ये इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस इसलिए लेके आ रहा हूँ कि नए फैंसियर्स ये चीज़ों को अभी से करें। अभी मैं क्यों लेके आ रहा हूँ, अब मुझे एक बंदे ने बोला भाई आप बस बोर्ड पे बस लेके शुरू हो जाते हैं, ये तो कैलकुलेटर है, कैलकुलेशन से और रियलिटी में बड़ा फ़र्क है। मुझे भी पता है भाई कैलकुलेशन और रियलिटी में ब्रीड लेने में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है, मगर मैं एक गोल बना रहा हूँ, आपका माइंड बना रहा हूँ कि भाई आप लोग ये चीज़ इतने कर सकते हैं, आप डॉक्टर बन सकते हैं, मगर डॉक्टर बनने के लिए ये स्टेप के साथ गुजरना पड़ेगा। आप अपना एक गोल सेट करो, डॉक्टर बनना है, एक आपने गोल सेट के लिए, इसी तरह मैं आपको एक गोल सेट कर रहा हूँ। आपने लव लगाना चाहते हो, कौन सा आपको बर्ड पसंद है, फिशर पसंद है, लुटीनो पसंद है, अगर एल्बिनो पसंद है, क्रीमिनो पसंद है, जोन से भी बर्ड पसंद है, उसके लिए आप प्लानिंग करोगे ना, और यही टाइम है प्लानिंग करने का। अभी बर्ड क्यों सीज़न ऑफ है, आप बर्ड्स की कलेक्शन करोगे, अपना माइंड बनाओगे, अपना बजट लगाओगे और सीखोगे, फिर अब ब्रीडिंग सीज़न आएगा, अब ब्रीडिंग सीज़न में मैं लगाऊंगा तो आप कहोगे हाँ अब तो सीज़न ऑफ हो चुका है, अब मैं क्या लगाऊं सेटअप भाई। तो इसीलिए मैं आप लोगों को एक गोल सेट करने का कह रहा हूँ, हर बंदा अपना गोल सेट कर ले। मैंने फिंचिस लगाना चाह रहा हूँ, मैं बजीज लगाना चाह रहा हूँ, मैं कॉकटेल लगाना चाह रहा हूँ, ये मेरा गोल है। अब उसको अचीवमेंट करने के लिए आपने मेहनत करनी है, जितनी आप मेहनत करोगे, जितनी आप लगन से काम करोगे और जितना आपका लक साथ आपका देखा, उतनी अच्छे पैसे आप कमा सकोगे। मैं इसलिए वीडियोस बना रहा हूँ क्योंकि सीज़न तो ऑफ है, मैं रोज़ जाके बैठा रहूँ और बातें इस तरह करता रहूँ तो मज़ा तो नहीं आएगा बर्ड्स के पास बैठ के, उससे कुछ सीखने का मौका नहीं मिलेगा। इसलिए मैं अभी ये फिजिबिलिटीज़ दिखा रहा हूँ ताकि आप लोग ये देखें और सीखें कि भाई आपका माइंड सेट कर लें कि मैंने ये चीज़ लगानी है इस साल और उसके ऊपर मैंने ये मेहनत करनी और मैंने इतने पैसे कमाने हैं। जब आप उसके लिए स्ट्रगल करोगे तो कमाओगे। अगर आप फॉर एग्जाम्पल कहते हो मैं 10 लाख कमाना है मैंने एल्बिनो में से, अगर आप 10 नहीं 5 लाख भी कमा लोगे ना तो आपको लॉस नहीं है, आपको प्रॉफिट है। क्योंकि आप ऊपर के लिए मेहनत करोगे तो उससे वो अगर वहाँ तक अचीव नहीं भी कर सके तो उससे लो लेवल का भी अचीवमेंट आधी भी अचीवमेंट कर ली तो वो भी अच्छी अमाउंट होती है, वो कोई लॉस नहीं है आपको। तो इसलिए मैं ये फिजिबिलिटीज़ बना रहा हूँ, इस तरह की वीडियोज़ बना रहा हूँ। मगर बात वही, आप लोग जैसे काफ़ी लोग जो प्यार भी देते हैं मगर काफ़ी लोग होते हैं जो टांग खींचने में लगे रहते हैं हर टाइम, वो सपोर्ट नहीं करते। तो मैं ये जो वीडियोज़ बनाता हूँ उसमें मेरा क्या मकसद है, सिर्फ आप लोगों के लिए बनाता हूँ कि आप लोगों को सीखने का मौका मिले। मैंने जो अपने सेटअप पे करना है वो तो मैं कमाऊँगा, मैं अपने लिए कमाऊँगा, आप लोगों को तो नहीं दे रहा। या आप लोग अपना पैसा लगाओगे या आप उसमें से कमाओगे तो आपको प्रॉफिट होगा, वो मुझे प्रॉफिट या लॉस नहीं है उसमें। आपका बर्ड मरेगा तब भी आपको लॉस है, आपको प्रॉफिट होगा तब भी आपको प्रॉफिट होगा। तो अगर आप प्रॉफिट कमाएंगे तो आपने अपने पास रखना है, आपने इतनी कहना ये लो भाई आदिल भाई इतना प्रॉफिट आया, आधा आप रख लो या इतने % आप रख लो। नहीं, प्रॉफिट कमाओगे तब भी आपका है, लॉस होगा तब भी आपका है। मैं प्रॉफिट कमाऊंगा वो भी मेरा है और लॉस होगा वो भी मेरा ही है। मगर मेरा जो फ़र्ज़ है, जैसा कि मैं समझता हूँ कि अगर आपके पास कोई नॉलेज है, अगर आप किसी को कोई भला कर सकते हो, कोई लोग आपकी वीडियोस देखते हैं उससे प्रॉफिट कमा सकते हैं, उससे कोई इनका भला होता है, तो मैं हाजिर हूँ। मैं सारी ज़िंदगी वीडियोस बनाता रहूँगा जब तक मेरी ज़िंदगी है और आप लोगों का साथ रहा तो इंशाअल्लाह जो मेरे पास नॉलेज होगा, जो कुछ मैं अपने शेड में कर रहा हूँ, मैं लोगों के साथ लाजमी शेयर करूँगा ताकि आप लोगों को कुछ ना कुछ फ़ायदा मिल सके। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं नई वीडियो लगाऊँ आप लोगों को मिल सके और आप लोग मेरी वीडियोस देख सकें। थैंक यू सो मच, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।